नरेश कुमार जी ने इतनी मेहनत करके, क्योंकि हमारे लोग यहाँ से आने जाने में बेचारे सफ़र करते थे, गरीब लोग, कोई सुबह शाम दोपहर को आगे पीछे, क्योंकि आना जाना हमारा यहीं से है। जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने तो हमको ब्रिज वगैरह वगैरह तो देना ही नहीं है। अब ऐसी किस्म की फेयर्स बोट्स वगैरह वगैरह, और ये क्या बोलते हैं इसको नाम, किश्ती जो है, इसको अभी मैं ये चाहता हूँ कि कम से कम 2-4 परमिशनें और बने, और 2-4 किश्तियों के उद्घाटन हों, ताकि कम से कम हमारी जो जनता है, चक्का, कुंडी, भड़तुंद, बिबड़ोता, छुछतर वगैरह वगैरह, जो आने जाने वाले लोग होते हैं, इनको किसी किस्म की यहाँ पे मतलब परेशानी वगैरह वगैरह ना हो, हमारा ये मानना है। ठीक, धन्यवाद। चलो यार, हो गया है।